अस्सलामुअलैकुम जी। आज हमारे पास आया है पुराना बूफर आया है। ठीक है जी, ये देख लें, ये है ब्रिट्स कंपनी का। इसकी जो जेन्युइन किट है वो बिल्कुल ख़राब हो चुकी है। हम इसमें अभी 20 V30 IC का जो यूनिवर्सल एम्पलीफायर है वो इंस्टॉल करेंगे। ठीक है जी, ये देख लें, ये V30 IC का एम्पलीफायर है यूनिवर्सल। ये किसी भी वूफर में, स्पीकर में इंस्टॉल हो सकता है। ठीक है, सब वूफर 2.1 एम्पलीफायर है ये, यूनिवर्सल एम्पलीफायर है ये V30 IC का। ठीक है जी, इसकी कंडीशन बहुत ख़राब है, बहुत ज़्यादा ख़राब कंडीशन है इसकी। ये पहले भी काफ़ी रिपेयर हो चुका है। हमने ये मज़ीद रिपेयर नहीं करना अभी। हमने इसमें भी नई 2.1 एम्पलीफायर V30 IC वाला ये इंस्टॉल करना है जी। ठीक है जी, कंडीशन देख लें आपके सामने, बहुत ख़राब कंडीशन है। इसको हमने खोलना है। इसकी जो RC स्टेप है और स्पीकर की जो स्टेप होती है ना, ये हमने यही लगानी है। जो चीज़ जेन्युइन इस्तेमाल हो सकती है, जो सही है, हम वही लगाएंगे। इससे काम हमारा बहुत अच्छा होगा। ये RC स्टेप खोल रहा हूँ जी। ये यूनिवर्सल एम्पलीफायर है V30 IC वाला, सब वूफर भी है और 2 स्पीकर भी चल सकते हैं इसके साथ। ये 12/12 वोल्ट पे चल जाएगा। ये किसी भी छोटे बड़े मॉडल में, जो भी Adano को हो गया, ब्रिट्स कंपनी को हो गया, सब में इंस्टॉल हो सकता है, यूनिवर्सल है। इसमें हमने अभी जो RC स्टेप है, ऑक्स जैक जो होता है, ऑक्स स्टेप भी कहते हैं इसे, RC स्टेप भी कहते हैं, ये निकाल के ना यही वापस लगा लेंगे। इसकी जेन्युइन फिटिंग हो चुकी है, हमने भी एक्स्ट्रा फिटिंग नहीं करनी। ठीक है जी, ये निकाल ली RC स्टेप। अब ये जो स्पीकर की स्टेप है, हमने ये निकाल लेनी है। वीडियो हम स्किप नहीं कर सकते वरना पूरी समझ नहीं आएगी, इसलिए पूरी वीडियो देखना ज़रूरी है। ये थोड़ा सा फंस गया इसमें, क्योंकि इसमें गम से भी लगी होती है। ये हमने वापस अपनी जेन्युइन से की जगह भी फिट कर दी है, क्योंकि ज़्यादा सुराख सही नहीं होते। ठीक है जी, ये जो स्पीकर, छोटे स्पीकर जो साथ में ऐड होंगे ना दो, उसकी स्टेप है ये ले दे, हमने वापस लगा दी अपनी जगह पे, क्योंकि इसके साथ पेज लगे हुए हैं। ये पहले भी काफ़ी रिपेयर हो चुका है, लेकिन हमने अभी किट नई इंस्टॉल कर लेनी है कि काम अच्छे तरीके से हो जाए इनका। हमारी कोशिश होती है कस्टमर जो आए उनका काम अच्छे तरीके से हो। ये जी ऑक्स स्टेप है, ऑडियो एन भी, ये जो भी हमने जिस, इसको आर स्टेप भी कहते हैं, RC स्टेप भी कहते हैं इसे, ऑक्स भी यही है। ये अपनी जगह वापस लगा देनी हमने। ये जी लग गई हमारा, ये काम होगा क्लियर। अभी हमने इसकी फ़िटिंग करनी है कि ज़्यादा हमारा यहाँ पर खिलारा मिलारा ना बने। ये वॉल्यूम थोड़ा सा तंग करे, वॉल्यूम की ज़्यादा तेज़ हो रही है, जिसकी हीट सिंक नहीं है। हमने ये ख्याल करना जो हीट सिंक के साथ किसी चीज़ की तार ज्वाइंट ना हो, कि उसमें करंट होता है।
ठीक है जी। ये यहाँ पर सीधे वॉल्यूम भी लग सकते हैं। ठीक है जी। ये देखिए, ये बेस वॉल्यूम हो गया, ये टून का वॉल्यूम हो गया, ट्रिपल जिसे कहते हैं। यहाँ पर हमारे वोल्ट लगेंगे, यहाँ पे हमारा आउट जब वूफर की तार लग जाएगी। सिंपल से कनेक्शन ऊपर लिखे भी हुए हैं बोर्ड के ऊपर, ईजी इंस्टॉलेशन की हो सकती है, सीधे वॉल्यूम लग सकते हैं। लेकिन हमने लगाने नहीं, सिर्फ ये दिखाने के लिए लगा रहा हूँ। अगर जिस भाई ने सीधे वॉल्यूम लगाने हो बहुत ईजी होते हैं, वायरिंग काफ़ी कम हो जाएगी इसके साथ। लेकिन हमने जो वॉल्यूम पहले लगे हुए उसके साथ इसे कनेक्शन करना है। ये 50K का वॉल्यूम है, आम मिल जाते हैं 50K का वॉल्यूम जी। 50K का ये स्टीरियो वॉल्यूम है। ये मेन वॉल्यूम हमारा लग गया है यहाँ पे। ये सिर्फ चेक करवाने लगे हुए हैं, ये देख लें जी। लेकिन हमने ये जो पहले वाली लगी है ना उसके साथ कनेक्शन करना है। ये देख लें, हमारी बस सप्लाई है, जो ट्रांसफार्मर है इसका है 12/12 वोल्ट का है। ठीक है जी, 12/12 वोल्ट तकरीबन 1.5 एम्पेयर का ही है इसका मॉडल है। अभी हमने जो उसके जेन्युइन वाले लगे हुए हैं ना, पहले लगे हुए, उसके साथ हमने इसकी इंस्टॉलेशन दोबारा करनी है। ठीक है जी, हमारा किट फिट होगी, पेचों के साथ फिट कर देनी है आसान, जिसे आपको सही लगे उस तरीके से फिट कर लेनी है। ये हमारे अभी ट्रांसफार्मर के वोल्ट है। ये थोड़ी तार खुली कर दें इनकी, कि तारों को खींच वगैरह ना पड़े। ये इसके ट्रांसफार्मर से जो वोल्ट बन के आते हैं 12 वोल्ट/12 वोल्ट, मतलब कि इसके ऊपर बोर्ड के ऊपर इजी लिखा भी हुआ है। ठीक है जी, जो जो कनेक्शन है इसके। ये ज़रा यहाँ बस स्पोर्ट के लिए कुछ चीज़ ढूंढ के स्पोर्ट मिल जाए, चलो इसका डब्बा ही रख देते हैं वापस। इस बुक जो ये यूनिवर्सल किट बनी, इसका फ़ायदा बहुत है। ये कोई भी बुफर हमारे पास आ जाए उस पर ईजी तरीके से इंस्टॉल हो सकती है। इसकी साउंड क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, कोई प्रॉब्लम वगैरह भी तक, कोई कंप्लेंट भी नहीं आई अभी तक इसकी। इसलिए हम ज़्यादातर ये इस्तेमाल करते हैं। कोशिश तो करते हैं पहले जेन्युइन, लेकिन जेन्युइन की हालत जो बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाए उसके बाद ये यूनिवर्सल किट है। इसकी आवाज़ बहुत अच्छी है। अभी हमने पॉइंट लगा रहे हैं ट्रांसफार्मर के। ये हमारे मेन वाले में, वहाँ मेन वाले में किट के अंदर भी लग सकते हैं फिक्स तरीके से। लेकिन हमने जो लगे हुए वॉल्यूम, कस्टमर की डिमांड यही थी कि भाई यही वॉल्यूम आपने ऑन करने हैं, इसलिए भी हम वही वॉल्यूम इसके जेन्युइन चलाने लगे हैं। वॉल्यूम के ऊपर बाकायदा लिखा हुआ है। ठीक है जी। वॉल्यूम से 2 तारें सीधी ऑक्स पिन पे लग जाएगी, बोर्ड भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। वो जो इसकी इनपुट है, हमने वॉल्यूम सीधी इसको दे देने हैं यूनिवर्सल बोर्ड पे, जो ग्राम की तारें होती है मेन वॉल्यूम पे लगा देनी है। मुझे चाहिए था मोबाइल में थोड़ा सा जूम करके दिखाऊं, लेकिन जूम हो नहीं रहा मेरे मोबाइल से अभी, इसलिए मैं ज़रा ऑडियो में अपने डिटेल में बता रहा हूँ कि जो वॉल्यूम की मेन था, वॉल्यूम की जो ऑक्स है ना, ये जो भी भाई इलेक्ट्रॉनिक्स वाला थोड़ा बहुत समझता हो मेरी बात को फॉलो करेगा। ठीक है जी। हमने जो मेन वॉल्यूम का पॉइंट एयर तर्क के साथ लगा देना है। ठीक है जी। बाकी जो 2 तारें ग्राम की आ रही है हमें सीधे बोर्ड पे दे देनी है वॉल्यूम की, और जो बाकी 2 वॉल्यूम की पॉइंट है को सीधे ऑक्स पे लगा देनी है हमने।
ठीक है जी, ये दो बाकी दो वालम की तारें हैं, इन्हें सीधे अभी हम ऑक्स जैक जो होता है हमने सीधे उस पर लगा देनी है। बोर्ड भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, वापस वायरिंग ऐसे डबल हो जाएगी, फ़ायदा नहीं है कोई भी। अगर जिस भाई ने भी यूनिवर्सल बोर्ड इंस्टॉल करना हो, ये जो भी मैं वालम की इंस्टॉलेशन कर रहा हूँ, ये ज़रूरत है ही नहीं। सीधी बोर्ड में वालम पिन वालम लग जाएंगे। ये जो मैं अभी वायरिंग करूँ उसकी ज़रूरत बिल्कुल है ही नहीं, लेकिन कस्टमर की डिमांड थी इसलिए लगाना मजबूरी है हमारी इस वक्त। यूनिवर्सल बोर्ड फिट करना किसी भी स्पीकर में फिट कर ले, बूफर में फिट कर ले, बहुत ईजी है। इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है इस बोर्ड की। इस बोर्ड की इंस्टॉलेशन बहुत इजी है। बस ट्रांसफार्मर के हमने वहाँ पे लिखा होता है 12/12 वोल्ट लिखे होते हैं, उसकी सीधी तरीके से हमने वहीं पे लगा देनी है, सीधे वायरिंग लगाना है। ये थोड़ी सी वीडियो हमारी लंबी हुई जा रही है, चाहता तो नहीं हूँ लेकिन मजबूरी है, अभी क्या करें। ये थोड़ा सा गाइड कर लें, ठीक है जी। ये देख लें, हमने थोड़ा सा फॉलो करना है, यहाँ पे वाक़या लिखे हुए, ठीक है जी। तो हमारे तारे दिन स्पीकरों की, ये हमारे यहाँ पे स्पीकर की तारें लग जानी है दोनों की, ठीक है जी। जो भी लगाने लगा हूँ, जो हमने स्पीकर की स्ट्रिप लगाई थी ना, उसको हमने लगा देना भी है। ये कार्ड दे के, कार्ड के हमने अपने जो स्ट्रिप होती है उसके ऊपर लगा देनी है। ठीक है जी, ये हमारा सब वूफर का वॉल्यूम हो गया है। ये सब वूफर का वॉल्यूम ये है, ये हमने अभी सब वूफर का कनेक्शन कर देना है इसके ऊपर भी। ये जी अभी पावर लगाने लगे हैं, अभी चेक करेंगे हमारा साउंड कैसा है। ये ऑक्स तार होगी ये जी, ठीक है जनाब। ये ग्राम बेहतरीन आ रही है इसकी, अच्छी ग्राम आ रही है। ये भी स्पीकर के तार लगा के आवाज़ चेक करेंगे, देखते हैं। हाँ जी जनाब, अभी हम ये चेक करने लगे हैं कि अभी साउंड किस तरह का
थैंक यू जी, मेहरबानी।